अस्सलामुअलैकुम। हेलो गाइस, मैंने अगली वीडियो में आपको नहीं दिखाई थी ना बिल्ली। मैं ना इतनी क्यूट है बिल्ली, इतनी क्यूट है। देखो क्या है, मैं ना खाला की बिल्ली के साथ खेलता हूँ। इतनी क्यूट है, मैं हाथ उठाती हूँ। देखो जरा। देखो इसका चेहरा तो देखो जरा। इतनी क्यूट है, इतनी क्यूट है, इतनी प्यारी है। देखो कैमरे की तरफ भी देखी जा रही थी पहले। देखो इसकी शरारत तो देखो जरा। इसकी शरारत तो देखो। ओए। फ्रेंड्स, मैं खाला का कबूतर दिखाऊं। मैं ऊपर आता हूँ ना, इनको दाने देता हूँ, पानी देता हूँ। और नीचे वालों मुर्गियाँ देखो इधर चल गई है। मैं वीडियो दिखाने आया था। देखो मैं इनको दाने भी देता हूँ। ये कब देगी अंडे, मैं यम्मी यम्मी खाऊंगा। बहुत यम्मी यम्मी खाऊंगा, यम्मी यम्मी खाऊंगा। मैंने आपको बिल्ली दिखाई, मुर्गी दिखाई, हो कबूतर दिखाया। अच्छी लगे कमेंट में जरूर बनाए। देखो मेरे मम्मू आ गए हैं। देखो क्या कर रहे। और बिल्ली अच्छी लगी, और कबूतर मुर्गी अच्छी लगी। और कल की वीडियो में मैं आपको अगली बातें बताऊंगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बाय बाय।